बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू योर इंग्लिश क्लास। स्टूडेंट्स, इन टुडेज़ लेक्चर वी विल स्टार्ट आवर लेसन नंबर 3, दैट इज डार्क देवर एंड गोल्डन आइज। ओके, सो ऑल ऑफ यू ओपन योर बुक्स ऑन पेज नंबर 18 एंड स्टार्ट योर लेसन। ओके डियर स्टूडेंट्स, एज यू सी on the screen that I have opened my book on page number 18, that is Dark Devar and Golden Eye. Students, this short story has been written by an American author, Ray Bradbury, and this story is a science fiction. Okay, science fiction means it is based on scientific events or scientific theories, you can say. So students, first of all, this short story was originally published in the magazine Thrilling Wonder Stories in August 1949 under the title The Naming of Names. Students, in this story we found 3 and 4 main characters, or we can say we found a family whose name was Bittering family. And students, they were emigrants and they joined the earth people to escape from nuclear war on the planet Earth. Students, in this story, the author is trying to tell us that there was a nuclear war that was going on the planet Earth, and in order to save from that war, many earthen people, they move to other planets. So they get shelter, they try to get shelter on other planets. So one of those people and one of those people's family was Bittering family. Students, that family with other many earthen people, they flee to the planet Mars in a space rocket. Okay, the story, the incident that I am telling you, it is described by the author in this very particular lesson. Okay, so I am just giving you a brief introduction of the lesson. When they arrive there on the Mars, they found that all the Martian towns were deserted, empty and quiet. And what were there? There was just ghosts that still remain in the dead cities. And there is something that brings changes in the earth people. Students, the earthen people, they started getting changed. Okay, wo change hona shuru ho gaya due to the climate, due to the atmosphere of that particular planet, and its name was Mars. Okay, so they started changing while physically and mentally as well. So Harry Bittering, who is the main character of this short story, he is determined to cling to his earth ways. Okay? He did not want to be changed because he wanted to go back to earth planet with his family. Okay? He started to make an earth life for himself and his family on Mars. Okay? He just tried to live as a earthen people on the Mars. Okay? So he started to work and wait until he can return to his earth. Okay, he actually wanted to go back to Earth. So he tried to make an atmosphere of the Earth on that particular planet. But with the passage of time, they started changed. Okay, so later he gradually realizes that they too are beginning to change in strange ways to lose their earthliness. Okay, so he felt that they had lost their earthliness and they cannot go back to the earth. So this story is a science fiction and there is at all no reality. Okay, so let's start our lesson. But before starting the transition of the lesson, please have a look on the word synonyms, on the difficult words, and I have mentioned their similar meanings on the board. So have a look. Okay students, look at the whiteboard. Word synonyms, lesson number 3, Dark Devar and Golden Eye. First word is meadow. Meadow means pasture or field, which we call it in Urdu. Bulging pop. Bulging pop means sharp explosive sound. Next word is whirl away. Whirl away means move rapidly. Flutter. Flutter means flit, phadphadana. Interior means inside, which is the inside part. Vacuum. Vacuum means emptiness. जो खला होती है उसको हम वैक्यूम कहते हैं. वैक्यूम क्लीनर का भी आपने नाम सुना होगा. ठीक है, उसमें भी इस तरह से हवा भरी होती है. ओके, नेक्स्ट इज मैरो. मैरो मीन सब्सटेंस, किसी भी किस्म का मादा हम कह सकते हैं, जैसे एक बोन मैरो होता है. ठीक है, सो सबमर्ज. सबमर्ज मीन ड्राउन.
डिजोल्व, डिजोल्व मीन मेल्ट या ब्रेक डाउन. इंटेलेक्ट, इंटेलेक्ट मीन मेंटल पावर. वन, वन मीन डैमेज. डेलिकेट मीन फ्रेजाइल, नाजुक, नर्मोनाजिक, नर्मोनाजुक. हॉलेट, हॉलेट मीन शाउटेड. ओके स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट. द रॉकेट मेटल कूल इन द मिडो विंड्स. ठीक है, अगर रॉकेट मेटल था, जो धाती रॉकेट था, धात का बना, ऑफकोर्स जो रॉकेट होते हैं, प्लेन होते, बेटा ये धात के बने होते हैं, मेटल के बने होते हैं. सो दे आर सेइंग दैट इट कूल्ड इन द मिडो विंड्स, चरागाह की हवाओं में, चरागाह की फिजाओं में जो था वो धाती रॉकेट ठंडा हो गया. इट्स लीड गेव अ बल्जिंग फॉग. ठीक है, उसका जो ढक्कन था या उसका दरवाजा था, हम कह सकते हैं कवर, लीड मीन कवर, गेव अ बल्जिंग फॉग. तो उस कैसी आवाज आई, एक बेकायदा या तेज एक्सप्लोजिव साउंड, मैंने इसका मीनिंग बताया था आपको, शार्प साउंड. ठीक है, एक तेज आवाज आई. फ्रॉम इट्स क्लॉक इंटीरियर, अब क्लॉक इंटीरियर हम क्या कहेंगे के इसके ढकने से. ठीक है, जो कि क्लॉक टाइप का बना हुआ था, क्लॉक के गोल सा बना हुआ था. ठीक है, इट्स क्लॉक इंटीरियर, इंटीरियर में इनसाइड. स्टेप्ड अ मैन, अ वीमेन एंड थ्री चिल्ड्रन. तो वहां से बेटा कौन बाहर निकला, एक शख्स, आदमी, उसकी एक औरत और एंड थ्री चिल्ड्रन, उसके तीन बच्चे. ठीक है, द अदर पैसेंजर्स वॉल्ज अवे. ओके बेटा, वॉल्ज अवे मीन मूव, वर्ल्ड अवे मूव रैपिडली. ठीक है, तेजी से गुजर गए. द अदर पैसेंजर्स मूव रैपिडली अक्रॉस द मार्शियन मीडोज. अच्छा जी, मार्शियन मीडो, मीडो मीन पैस्चर या चरागा जिसको हम कहते हैं. ठीक है, कहते के वहां से जो थे वो तेजी से गुजरते चले गए, जो बाकी पैसेंजर्स थे बेटा वो तेजी से वहां से गुजरते चले गए. ठीक है, एंड वन मिनट बेटा. यस, लिविंग द मैन अलोन अमंग हिज फैमिली, उस आदमी को अकेला उसकी फैमिली के साथ, खानदान के साथ छोड़ के वो सब कहाँ चले गए, मार्शियन मीडो की तरफ चले गए. ठीक है, मार्शियन मीडो की दूसरी तरफ चले गए, मतलब के मार्स की जो चरागाह थी वहां से पार दूसरी तरफ चले गए. द मैन फेल्ट हिज हेयर फ्लटर. अब फ्लटर का अमीन बताया था फ्लिट. ठीक है, फड़फड़ाना, कि आदमी ने महसूस किया कि उसके जो बाल हैं फड़फड़ा रहे थे. एंड द टिश्यूज ऑफ हिज बॉडी, उसके जो बॉडी के टिश्यू थे बेटा, टिश्यू मीन जो उसके उजलात होते हैं, रेशे होते हैं. ठीक है, आप समझते होंगे साइंस के स्टूडेंट. एंड द टिश्यूज ऑफ द हिज बॉडी ड्रॉ टाइट. ठीक है, टाइट हो गए, सख्त हो गए, एज इफ ही वर स्टैंडिंग एट द सेंटर ऑफ अ वैक्यूम. उसको ऐसे लगा जैसे कि वो कहाँ पे खड़ा है, एक वैक्यूम के सामने, खाली फिजा के सामने जैसे वो खड़ा है. ठीक है, ओके. हिज वाइफ बिफोर हिम सीम्ड ऑलमोस्ट टू वर्ल अवे. वर्ल मीन मूव रैपिडली. ठीक है, ये वर्ड दोबारा बेटा आया है. सो हिज वाइफ बिफोर हिम, उसके सामने उसको ऐसे लगा कि उसकी जो बीवी थी, सीम्ड, सीम्ड मीन लुक्ड, ऑलमोस्ट टू वर्ल अवे. वर्ल मीन जैसे कि तेजी से गुजर गई थी, तेजी से चली गई थी इन स्मोक, धुएं में. उसको ऐसे लगा कि उसकी जो वाइफ थी, उसकी बीवी, तेजी से जैसे ना धुएं में गुम हो गई है. ठीक है बेटा, द चिल्ड्रन स्मॉल सीड्स. नाउ ही इज कॉलिंग द चिल्ड्रन स्मॉल सीड्स, जैसे छोटे छोटे बीज होते बेटा. ठीक है, सो ही सेइंग दैट द चिल्ड्रन स्मॉल सीड, लाइक स्मॉल सीड्स, माइट एट एन इंस्टेंट बी सोन ऑन टू ऑल द मार्शियन क्लाइंट्स. क्लाइंट्स मीन क्लाइमेट, जो आबोहवा थी. ठीक है, कि जो उसके नन्हे बच्चे थे, ठीक है, माइट एट एन इंस्टेंट, किसी भी वक्त, किसी भी लम्हे बी सोन, उनको बोया जा सकता था टू ऑल द मार्शियन क्लाइंट्स, मार्स की आबोहवा में. मीन टू से कि वो मरीज की आबोहवा से जो है वो मुतासिर हो सकते थे. ठीक है, द चिल्ड्रन लुक्ड अप एट हिम, बच्चों ने उसकी तरफ देखा, एज पीपल लुक टू द सन, जैसे कि लोग सन की तरफ देखते हैं, सूरज की तरफ देखते हैं, टू टेल व्हाट टाइम ऑफ देयर लाइफ इट इज, ये पूछने के लिए कि उनकी उनकी लाइफ का ये कौन सा वक्त चल रहा है. हिज फेस वॉज कोल्ड, उसका चेहरा कैसा था, कोल्ड था, सर्द था. व्हाट्स रॉन्ग, As his wife, उसकी बीवी ने पूछा क्या मसला है, क्या बात है. ठीक है, लेट्स गेट बैक ऑन द रॉकेट, चलो रॉकेट पे वापस चलते हैं. गो बैक टू द अर्थ, अब उसकी बीवी पूछती है कि क्या जमीन पे वापस जाना है. यस, लिसन, कहता हाँ मेरी बात सुनो. द विंड ब्लू एज इफ टू फ्लेक अवे देयर आइडेंटिटीज, अब कहते कि हवा चल रही थी, हवा चली जैसा कि इट विल फ्लेक अवे, इट विल टेक अवे देयर आइडेंटिटीज, कि उनकी जो आइडेंटिटीज है बेटा, उनकी शनाख्त है, उसको ही उड़ा के ले जाएगी. एट एनी मोमेंट द मार्शियन एयर माइट ड्रॉ हिज सोल फ्रॉम हिम, ऐसा लग रहा था किसी भी लम्हे जो मार्शियन एयर थी बेटा, मरीज की जो हवा थी, माइट ड्रॉ, ड्रॉ मीन टुक, ले जाएगी
ठीक है, टेक ले जाएगी ही सोल फ्रॉम यू, उसकी रूह को उसमें से निकाल के ले जाएगी। एज मैरो कम्स फ्रॉम अ व्हाइट बोन, जिससे कि मैरो है एक सब्सटेंस है, व्हाइट बोन से बाहर निकाला जाता है। बेटा ये बोन मैरो होता है, ठीक है, बोन जो बोन होती है हमारी हड्डी उसके अंदर ये गुदा होता है, ठीक है, उसको मैरो कहते हैं। तो कहते हैं कि ऐसे लग रहा था जैसे वो हवा जो है मरीज की हवा है उसकी हड्डियों में जो सब्सटेंस है जो मैरो है इट विल गेट बैक फ्रॉम इट, ठीक है, उसकी हड्डियों में से निकाल के ले जाएगी। He felt submerged, submerged means drawn. उसको ऐसा लग रहा था कि वो डूब जाएगा, ठीक है बेटा, किसमें डूब जाएगा, इन अ केमिकल, एक केमिकल में एक कीमिया, कीमियाई जो मातें होती है उसमें, दैट कुड डिजॉल्व हिज इंटेलेक्ट एंड बर्न अवे हिज पास्ट, जो कि उसका इंटेलेक्ट उसकी जो जहानत है, ठीक है, उसको जो है वो जला देगी, एंड बर्न अवे हिज पास्ट, डिजॉल्व मीन टू मिक्स समथिंग, ठीक है, मेल्ट पिघला देना, कि उसकी पिघला देगी उसकी जहानत को, सॉरी केमिकल दैट कुड डिजॉल्व हिज इंटेलेक्ट एंड बर्न अवे हिज पास्ट, उसका जो माजी जला राख कर देगी। दे लुक एट द मार्शियन हिल्स दैट टाइम हैड वन विद अ क्रशिंग प्रेशर ऑफ इयर्स, ठीक है, अब उन्होंने क्या देखा, दे लुक एट द मार्शियन हिल्स, उन्होंने मार्स मरीज की पहाड़ियों पे देखा, दैट टाइम हैड वन, वन मीन डैमेज, जिसको वक्त ने बेटा तबाह कर दिया था, जैसे क्रशिंग प्रेशर एक जोरदार दबाव के साथ, क्रश होता है ना किसी चीज को बिल्कुल जो है वो रेजा रेजा कर देना, ठीक है, क्रश कर देना उसको, क्रशिंग प्रेशर ऑफ इयर्स, सालों के जो उस पर प्रेशर आ रहा था बेटा, कई सालों से उस पर प्रेशर आ रहा था, उसने उसकी जो सारी उसकी कंडीशन थी उसको डिस्ट्रॉय कर दिया, ठीक है। दे सॉ द ओल्ड सिटीज लॉस्ट इन देयर मीडोज लाइंग लाइक चिल्ड्रंस डेलिकेट बोन्स अमंग द ब्लोइंग लेक्स ऑफ ग्रास, ठीक है, उन्होंने क्या देखा, दे सॉ द ओल्ड सिटीज, पुराने शहरों को देखा, लॉस्ट इन देयर मीडोज, जो कि अपनी मीडोज में खोए हुए थे, मीटो से जो कि अपनी चरागाहों में गुम थे, लाइंग लाइक चिल्ड्रंस, और ऐसे लग रहे थे जैसे बच्चे जो है, चिल्ड्रंस डेलिकेट बोन्स, बच्चों के जो डेलिकेट बोन्स है बेटा, अमंग द ब्लोइंग लेक्स ऑफ ग्रास, और जो कि लहलाती घास में जो है वो पड़ी हुई है। चिन अप हैरी, हौसला करो हैरी, सेड हिज वाइफ, इट्स टू लेट, अब बहुत देर हो चुकी है, वी हैव कम ओवर 60 मिलियन माइल्स, अब हम कहाँ पे आ गए बेटा, 60 करोड़ मील दूर आ गए, ठीक है, ये उसकी वाइफ के वर्ड्स। ओके बेटा, इट्स इनफ फॉर टूडेज लेक्चर, एंड इंशाल्लाह वी विल स्टार्ट फ्रॉम द वेरी नेक्स्ट पैराग्राफ टूमोरो। टिल देन you have to memorize the similar meanings and you have to memorize the translation of the given paragraphs as well. Stay blessed. Allah Hafiz.